क्या आपको पता है कि आप अगर कभी देखे होंगे अपने लाइफ में कि किसी रूम में आप जाते हो या फिर वहाँ पर जाके कुछ बोलते हो तो आवाज़ वहाँ पर रूम में गूंजता है। तो ऐसा क्यों होता है और उसका कारण क्या है? आवाज़ गूंजने का कारण क्या है? और जब हम बाहर कुछ बातें करते हैं तो वहाँ पर आवाज़ नहीं गूंजता है, तो ऐसा क्यों होता है? तो आज की वीडियो में हम जानेंगे कि ऐसा क्यों होता है। अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लग रहा है तो फटाफट से लाइक कर दें और चलिए हम बात करते हैं कि आवाज़ ऐसा क्यों होता है। मैं आप लोग को चलिए बताना चाहता हूँ कि जैसे आप लोग किसी रूम में जाते हो और वहाँ पर कुछ भी बोलते हो तो क्या होता है कि आवाज़ गूंजता रहता है और आवाज़ थोड़ा लेट तक सुनाई देता है। तो ऐसा क्यों होता है और उसका कारण क्या है? तो चलिए हम इस बारे में जानते हैं। तो सबसे मुख्य कारण आप लोग इस बात पर ऑब्जर्व नहीं किए होंगे कि जैसे आप लोग इस बात को नोटिस नहीं किए होंगे कि अगर आप किसी रूम में गए और उस रूम में मतलब बहुत सारे वस्तु है, बहुत सारे सामान है, तो उस रूम में आप कुछ बोलते होंगे तो उस रूम में आवाज़ 99% नहीं गूंजता होगा। मतलब जितना आपका आवाज़ है मात्र या 5% ही उस आवाज़ में वृद्धि आता होगा या फिर उस आवाज़ में गूंजता होगा। लेकिन आप जब खाली रूम में गए होंगे और वहाँ पर कुछ बोलते होंगे तब आप लोग को पता चल गया होगा कि खाली रूम में आवाज़ गूंजता है। मतलब जिस रूम में कुछ भी सामान नहीं हो उस रूम में आवाज़ अधिकतर गूंजता है। तो ऐसा क्यों होता है? तो मैं एक छोटी सी एग्जाम्पल देकर आप लोग को समझाने का कोशिश करता हूँ। तो चलिए मैं उस थोड़ी सी एग्जाम्पल आप लोग के सामने पेश करता हूँ। तो आप लोग देखे होंगे कि आप लोग के गलियों के बच्चे यानी कि चिल्ड्रेन, तो वो गुब्बारे से जब खेलते हैं तो अचानक उनका गुब्बारा ब्लास्ट हो जाता है। तो उस टाइम एक ध्वनि प्राप्त होता है यानी कि आवाज़ होता है। तो आप लोग इस बात को अनुमान लगा सकते हैं कि आवाज़ कैसे हुआ, क्योंकि वहाँ पर अगर आप किसी गुब्बारे में पानी भर दोगे उसके बाद उस गुब्बारे को ब्लास्ट करोगे यानी कि उस गुब्बारे को फोड़ोगे तब आवाज़ नहीं आएगा। तो यहाँ पर आप अनुमान लगा सकते हो यानी कि जिस रूम में सामान है उस रूम में आवाज़ नहीं आएगा। तो कैसे नहीं आएगा? तो सामान क्या करता है, सामान आपका आवाज़ रोक लेता है। यानी कि दीवार की आप चिल्लाओगे तो उस पर आवाज़ जाएगा बट उतना नहीं जाएगा जितना आप चिल्ला रहे हो, जितना आप आवाज़ दे रहे हो उतना % उस पर नहीं जाएगा। लेकिन अगर इसी प्रकार अगर रूम में बहुत सारा सामान है तो सामान सब आपका आवाज़ रोक लेता है और डायरेक्टली दीवार से टकराने नहीं देता है। दीवार से टकराने से क्या होता है, दीवार में जाकर टकरा कर फिर रिटर्न आ जाता है आप ही लोग के तरफ। इस कारण से वहाँ पर आवाज़ गूंजता है। तो आप लोग को मैं आशा करता हूँ कि ये वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया होगा तो फटाफट से लाइक कर दें और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले।